खून मिल रहा है? क्या बात कर रहा है? हाँ, ठंड बढ़ने लगी है, हवा तेज हो रही है। वो देखो माता का भवन। जैसा सोच के आए थे ना वैसा बिल्कुल नहीं हो रहा है। माता ना परीक्षा ले रही हैं। क्या हो रहा है? होता है छोटी गंगा बोल के नाले में कूदा दिया। तो बना रहे हैं एक एक करके इन्होंने भाई तो कम से कम 1000 सीढ़ी। जैसे जैसे भवन की तरफ बढ़ रहे हैं वैसे वैसे हवा भी बढ़ रही है और एल्टीट्यूड भी बढ़ ही रहा है। तो ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी तो सच है नहीं क्योंकि हम लोग चल रहे हैं ना, तो इस वजह से थोड़ा बहुत तो होगा ही। बाकी हाँ, ठंड बढ़ने लगी है, हवा तेज़ हो रही है। तो हमने डिसाइड किया कैप जो लाए हैं उसको पहन लेते हैं, ठीक है। अगर थोड़ी देर बाद लगेगा तो इस जैकेट को भी बंद कर लेंगे। तो आगे मूव करते हैं। ऑलमोस्ट यहाँ से भवन जो बचा होगा वो 2 किलोमीटर बचा होगा। तो चलो आगे कंटिन्यू करते हैं और फिर मिलते हैं आपसे। तो जी, मैंने आप लोगों को बताया था कि इलेक्ट्रिक कार्स जो है वो रात में नहीं चलती हैं, बट बॉस चलती हैं। बट मे बी ना इनका कुछ टाइम होता होगा, कुछ टाइम के लिए चार्जिंग पे रहती हैं और फिर जब चार्जिंग कंप्लीट हो जाती होगी तो ये उतनी देर उनको चलाते होंगे। माता जी जो है जी परीक्षा लेती हैं। पता है अभी हमें क्या लग रहा था, हम पहुंच गए। वो देखो माता का भवन, पर अभी रास्ता बाकी है मेरे दोस्त। सो ऑलमोस्ट 200-300 मीटर्स रास्ता और होगा। पर पता है आपको लास्ट में आके क्या लगता है, आप अब पहुंच गए। पर दोस्त ऐसा होता नहीं है 11:45 और टोटल डिस्टेंस जो हम कवर करके आ रहे हैं दैट इज़ 12.83 किलोमीटर इज़ ऑलमोस्ट 13 किलोमीटर। सो इस बार हम जैसा सोच के आए थे ना वैसा बिल्कुल नहीं हो रहा है। माता ना परीक्षा ले रही हैं। तो हमें क्या हुआ है, डोरमेट्री तो मिल नहीं सकती क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा है। और जैसे तैसे हम लोगों ने ये कंबल का अरेंजमेंट किया है सो दैट कि हम यहाँ पर इसको बिछाकर एटलीस्ट लेट जाएँ, क्योंकि ठंड इतनी ज़्यादा है ना, कहीं पर बैठना पॉसिबल नहीं है और भीड़ भी इतनी ज़्यादा है कि हमें कहीं भी कोई भी जगह नहीं मिलेगी। तो हमें सबसे सूटेबल प्लेस जो लगा वो यही लगा और हमने कंबल लिए हैं अभी आई थिंक 15। तो उन्हीं को इसी कंबल में हमको मैनेज करना। सो अच्छी बात ये है कि यहाँ पे जगह जगह ना आपको ये आग जलती हुई मिलेगी। अगर आपके पास मान लो कोई भी ऐसा रास्ता नहीं है जहाँ पर आपको कंबल मिल गया हो या फिर आपको सोने की जगह मिल गई हो, तो आप इस आग के सहारे रात काट सकते हो, ठीक है। आई अंडरस्टैंड कि ये डिफ़िकल्ट होगा, बहुत मुश्किल भी होगा, पर ये भी जो लोग सो रहे हैं आपको लग रहा होगा ये डिफ़िकल्ट नहीं, ये बहुत डिफ़िकल्ट है। कंबल मिलने के बाद भी यहाँ पर बहुत ठंड है क्योंकि ये दोनों तरफ से आर पार एरिया है। तो हवा ऊपर से आ रही है और नीचे को जा रही है क्योंकि नीचे खाई है और ऊपर पहाड़ है। और ये जो सामने आप देख रहे हैं ना, ये शायद डोरमेट्री और ज़्यादा बनने वाली है या शायद ये कोई हॉस्पिटल बन रहा है। आई डोंट नो कि अभी क्या बन रहा है। सर सारे लौंडे अपने सेट हो गए, प्रकाश उधर सो गया है और अपना प्रमोद भी सो गया है। प्रकाश आवाज़ कर रहा है, लौंडा बीमार पड़ गया है। तो जी प्रकाश की थोड़ी तबीयत ख़राब हो गई है और आप देख सकते हो कि पूरी तरीके से पैक है। मैंने कैप भी लगाया हुआ है और जो जैकेट का कैप है वो भी लगाया हुआ है और आकाश भी रेडी हो रहा है। सब क्या हालात ये भाई साहब, आज रात का जुगाड़ गई है। तो चलो जी सोते हैं और सुबह मिलते हैं आपसे। गुड नाइट जी, गुड मॉर्निंग। उठ तो गए, काहे की गुड मॉर्निंग यार, नींद तो आई नहीं। तो ठंड के मारे बुरा हाल था यार, बहुत ठंड है यार, बहुत ठंड है भाई साहब। तुझे लगी ठंड? तुझे नहीं लगी होगी, तू पूरा पैक था ना। और तब भी लेकिन बीच में सो रहा था ना, इसको पता नहीं लगा होगा। जो कोने में सो रहे थे उनकी पट्टी है। आकाश ने भाई साहब सारी कोशिश कर ली मेरी टांगों में घुसेड़ के, कभी इधर से कभी उधर से, पर बनी नहीं बात, है ना आकाश भाई। थोड़ी देर हाथ वहाँ पे ना तापेंगे फिर चलेंगे, है ना। रुक जा, मैं शूज़ पहन लूँ। पहले वहीं चल रहा है कैंटीन में, वहीं आगे में मुँह तक चाय पिएंगे, करेंगे और क्या, चाय पिएंगे। सो ये जो लाइन आप देख रहे हैं, सो जी ये जो लाइन आप देख रहे हैं
ये माता के दर्शन के लिए लगी हुई लाइन है। अब ये लोग क्यों ऐसे बैठ गए हैं, ये इसलिए बैठ गए हैं क्योंकि अंदर अभी हो रही है आरती, और जब तक आरती होगी तब तक आपको दर्शन नहीं मिलेंगे। तो इन लोगों को यहाँ पर बैठ कर ही वेट करना पड़ेगा। जैसे ही मंदिर के कपाट खुलेंगे, जैसे ही मंदिर के दर्शन स्टार्ट होंगे, तब ये लोग आगे मूवमेंट करेंगे। बट देखो ना यार, इतनी ठंड में ये खुद में ही कितना डिफिकल्ट है कि आपको कितना इंतज़ार करना पड़ा। देखो कुछ लोग तो सो भी गए हैं इस रेलिंग से लग के। तो चलो कुछ नहीं कर सकते। अभी हम लोगों के लिए सबसे बड़ा टास्क है कंबल वापस करना। तो ये कंबल वापस करने के लिए और कंबल लेने के लिए जो रास्ता है वो ये है, ठीक है, जो आपको फॉलो करना है। इससे स्टेयर से आप जब नीचे जाएंगे तो आपको एक काउंटर मिलेगा, ठीक है। वहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, वहाँ पे आपको सिर्फ अपने कंबल की नीड बतानी है कि आपको कितने कंबल चाहिए। एक कंबल की कॉस्ट जो है वो 100 रुपीज़ है। आप देखो यार, यहाँ पर भी लोग बेचारे सो रहे हैं कंबल लेके, तो बहुत ज़्यादा भीड़ है। अब आपको क्या करना होता है, सॉरी मैं बीच में दूसरा टॉपिक पे आ गया था। तो आपको क्या करना है, 100 रुपीज़ देने होंगे उनको एक कंबल के। अब आपको जितने भी कंबल चाहिए उसके 100 रुपीज़ से मल्टीप्लाई कर लेना। लेट सपोज आपको 10 कंबल चाहिए तो आपको 1000 रुपये उन्हें देने होंगे और वो 10 कंबल आपको दे देंगे। रात भर आप उन कंबल को यूज़ करो और उसके बाद वो जैसे ही कंबल आप सुबह रिटर्न करने आओगे तो जो 1000 रुपीज़ आपने जमा किए हैं वो आपको वापस मिल जाएंगे। मतलब कि कंबल फ्री ऑफ कॉस्ट है। वो केवल 100 रुपीज़ आपसे एज इन सिक्योरिटी ले रहे हैं। और उसका रीज़न क्या है, उसका रीज़न मैं बहुत क्लियरली बता देता हूँ आपको। उसका रीज़न सिर्फ और सिर्फ ये है कि आप ये कंबल सुबह वापस करने आओ। अदरवाइज़ अगर वो सिक्योरिटी नहीं लेंगे तो ये कंबल आप कहीं भी फेंक के चले जाओगे, जो उनके लिए मैनेज करना बहुत डिफ़िकल्ट है। तो ये आप देखोगे ना, तो जहाँ पर कंबल मिलते हैं वहाँ पर भी ये काउंटर्स ये रूम मिल जाएंगे आपको। आप यहाँ पर भी सो सकते हो अगर भीड़ कम है तो, ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट है। बट अगर भीड़ ज़्यादा है तो आप कंबल लेके कहीं भी सो सकते हो, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये रही हमारी पर्ची, हमने 15 कंबल लिए थे तो ये 1500 रुपये की पर्ची है। तो जी ब्लैंकेट हमने सबमिट कर दिए हैं और अब हम लोग जा रहे हैं चाय पीने, क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है और चाय से ना थोड़ा सा सुकून मिल जाएगा, क्योंकि चाय तो यार बहुत प्यार है। तो चलो फटाफट चाय पीते हैं और फिर देखते हैं कि भैरव बाबा जाने के लिए कैसे हम आगे का प्लान करते हैं। नहीं लाया ना यूएसबी वाली डेटा केबल, लाया होता तो 6%। भाई ये लाइन देख के तो लगता है कि हमको पैदल ही जाना चाहिए, ट्रॉली से नंबर नहीं आएगा। चलो फिर चलते हैं। सो जी गुड मॉर्निंग और टाइम हो रहा है 8 बज रहे हैं और हम लोगों ने शुरू कर दी है भैरव बाबा की चढ़ाई। पहले हमारा प्लान बड़ा सॉर्टेड था कि हम लोग लेंगे ट्रॉली, बट अभी हम लोगों के लिए फिजिबल इसलिए नहीं है क्योंकि लाइन इतनी ज़्यादा लंबी है, बहुत ज़्यादा लंबी। मतलब जितनी देर में हम ये रास्ता कवर करेंगे ना, शायद हमारा लाइन में भी नंबर नहीं आने वाला है। तो वी हैव डिसाइडेड कि भाई साहब पैदल ही चलते हैं। देखो भैरव बाबा की जो चढ़ाई है ना, वो थोड़ी सी कठिन है भाई साहब, वो आप देख सकते हो कि बिल्कुल इनक्लाइन है, स्टीप इनक्लाइन है। बट चलो कोई नहीं, दिस इज़ माई फर्स्ट टाइम। मैं 3-4 बार आया हूँ वैष्णो देवी माता मंदिर और मैं हर बार ट्रॉली से गया हूँ, बट इस बार मैं ऐसे जा रहा हूँ। तो चलो ये एक एडवेंचर भी है और एक्सपीरियंस भी है, तो जैसा भी रहेगा आपको ज़रूर दिखाएंगे, बने रहो इस वीडियो में। और ये माता का मंदिर सामने
ऊपर सनराइज़ की तैयारी हो चुकी है। तो चलो आगे मूव करते हैं, लौंडे हमारे बहुत दूर निकल गए। ऑलमोस्ट 500 मीटर्स चलने के बाद आपको दो रास्ते मिलेंगे। एक रास्ता ये जो प्लेन है और एक ये जो स्टेयर्स है। तो नंबर ऑफ़ स्टेयर्स यहाँ पे हैं 351 और यहाँ पे बहुत क्लियरली वार्निंग दी हुई है कि जिनको हार्ट की प्रॉब्लम है और जो सीनियर सिटीजन है वो इससे ना जाए। सो चलो हम अभी स्टेयर्स लेते हैं क्योंकि ये हमारे लिए थोड़ा सा इजी पड़ेगा। आराम आराम से चलते हैं और फिर आपको मिलते हैं। पीछे इधर अरे ट्रॉली वाले भैया हमको भी ले जाओ भैया, 100 की जगह 200 ले लेना पर प्लीज। भाई साहब स्टेयर्स से चढ़ना आसान नहीं होता। हार्ट बीट ना यूँ कर रही है, साइड हिसाब हो रखा है बिल्कुल। मतलब अगर हम नॉर्मली आ रहे थे ना तब इतनी हार्ट बीट पंप नहीं हो रही थी, बट अभी सेट हिसाब हो रखा है। देख रहे हो तब ना लौंडा पर मुँह बैठ गया ऊपर जाके, बोला भाई हो ना पाएगा। मज़ा आ रहा है, चल रहे आराम आराम से यार। लाइन में खड़े होने से ये फार बेटर है टू बी वेरी ऑनेस्ट। तो चलो चलते हैं। नहीं सो जी 351 सीढ़ी ख़त्म करने के बाद आपको 150 सीढ़ी का ये दूसरा पाथ मिल जाएगा। गॉड, जो आपको शायद आई एम नॉट श्योर, मैं पहली बार जा रहा हूँ तो शायद आपको भैरव मंदिर ही पहुँचाएगा। तो चलो हल्के हल्के भाई साहब चलते रहो, जैसी ईश्वर की मर्जी। परीक्षा चल रही है, देनी तो पड़ेगी चाहे कुछ भी कर लो। हो जय भैरव बाबा की, जय माता रानी की। चलो जी चलो। तो जी 150 वाली सीढ़ी कंप्लीट करने के बाद अब अगली सीढ़ियाँ आ गई हैं जो कि 107 है। ये बता क्या हो रहा है, होता है ना छोटी गंगा बोल के नाले में कूदा दिया, वही हिसाब है। ये जो लौंडा जा रहा है ना आगे, आकाश शर्मा, इसी भाई ने बोला था सीढ़ियों से चलो, सीढ़ियों से छोटा है रास्ता। लो जी ये लास्ट 75 है और इसके बाद हम लोग पहुंच जाएंगे सीधे भैरव बाबा मंदिर। तो कितनी ये 5.5 बना रहा कि एक सीढ़ी और आएगी और है क्या एक और। सालों पागल बना रहे हैं, एक एक करके इन्होंने। भाई तो कम से कम 1000 सीढ़ी 5 वो है सीढ़ियाँ ऐसी। अरे भाई बात मत कर अभी तू चुप रहे, समझे? तूने ही बावला बनाया सबसे ज्यादा। 4 चढ़े हो, 4 चढ़े हो तुम, 5 ही हो। तब से क्या कह रहा, ये एक लास्ट है, ये एक लास्ट है, ये एक लास्ट है। चले जाओ और आराम से जाना तो उधर से चले जाओ। भाई नहीं सर, पहली बार चल रहा है ये, इसके बाद 200-300 और गाड़ी भोगोगे तुम। नहीं यार लास्ट है यार, कैसी बात है, शर्म ले आजकल। भाई मेरे कफ में खून निकल रहा है। क्या बात कर रहा है? पानी भी भाई पानी तो इससे साले कल से कह रहा हूँ मैं अपने। 75 के बाद 262 और ये शायद लास्ट हो। तो जैसा भी रहेगा आपको तो पता लगना ही है, हमें बताया नहीं गया था भाई साहब। हमारे साथ ना धोखा हो रहा है। और मित्र भाई खड़ा नहीं, देखो ये हाथ जो हिला रहा लौंडा, ये 4.5 सीढ़ी बोल के लाए थे और हर बार यही कह रहा है ये आखिरी है, ये आखिरी है, ये आखिरी है। इनका क्या करा जाए, इनके रूम पे ले जाएंगे अभी प्रमोद। ये देख ये लौंडा वही बढ़िया लगता है, इसको कुछ नहीं बोलना भाई, कुछ बस गुड चलने में बोल दे।